अरे दोस्तों, जानवरों की दुनिया से मजेदार बातें सुनने के लिए तैयार हो जाओ। चलो शुरू करते हैं। क्या पता था पेंगुइन पहले अंटार्कटिका में नहीं रहते थे। और ये सुनो, समुद्री ऊद बिलाव सोते वक्त एक दूसरे का हाथ थाम लेते हैं ताकि पानी में ना बह जाएं। कॉकरोच का दिल शरीर में कहीं भी हो सकता है क्योंकि उनका खून खुला घूमता है। ऑक्टोपस के तो 3 दिल होते हैं और उनमें से 2 सिर्फ गिल्स के लिए काम करते हैं। तितलियां अपने पैरों से छकती हैं। और हाँ, प्लेटिपस अंडे देता है, लेकिन फिर भी वो दूध पिलाने वाला जानवर है। जेलीफिश कभी नहीं मरती क्योंकि वो अपनी उम्र को फिर से जी सकती है। गहरे समुद्र में रहने वाली मछलियां अपने शरीर को चमकाती हैं रोशनी के लिए। और स्लोथ इतना आलसी होता है कि उसके ऊपर काई उगने लगती है। तो बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। और जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।